सोचो एक कांगारू के पाउच के अंदर उसका बेबी पूरा कैसे आ जाता है। कांगारू का पाउच असल में एक इलास्टिक स्किन फोल्ड होता है, जैसे कि एक नेचुरल पॉकेट। लेकिन ये कोई नॉर्मल पॉकेट नहीं है। इसके अंदर स्किन और मसल दोनों मिलकर एक स्ट्रेची चैम्बर बनाते हैं। जब बेबी पैदा होता है तब वो सिर्फ एक छोटी सी जेली बीन जितना होता है। वो पाउच के अंदर चढ़ जाता है और वही अटैच होकर ग्रो होता रहता है। कांगारू के अंदर के मसल इतने फ्लेक्सिबल होते हैं कि कांगारू कूद रहा हो या भाग रहा हो, अंदर बेबी को कुछ फर्क नहीं पड़ता। और सबसे कूल बात, मदर कांगारू पाउच को टाइट या लूज कर सकती है ताकि बच्चे को अंदर फ्लेक्सिबिलिटी मिले। क्या आपको पता था पाउच के अंदर इतना सारा साइंस छुपा हुआ है? कमेंट्स में जरूर बताएं और देखते रहें एक आवाज जो सच बोलती है।